व इस्तक़बालकुम। अब्दुल अहद भाई, आपने किया। अब्दुल कलाम भाई, हमारे प्यारे आके हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि तुम में से कोई छींक है अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए। तुमने कुछ कहा ही नहीं, इसलिए मैंने आपको छींक का जवाब ही नहीं दिया। अब्दुल अहद भाई, अब चर्चा मुझे छिकाएगी तो अल्हम्दुलिल्लाह कहूँगा। अल्लाह ताला आपको बेहतरीन बदला अता फरमाए। आमीन। अस्सलाम वालेकुम।